तो ये देख लो जी, अंकित मेरे को मिला है होगा। यहाँ विक्स डालो थोड़ी सी। ये देख लो, हमने बताया था ना विंटर का कलेक्शन। साइकिल चल रही है पिज्जा पे। सैस्काटून इज द ओनली सिटी। कभी गाइस परफ्यूम लेने हो ना, उधर से फ्लाइट कैंसिल। ये देखो पता नहीं कौन सी बर्ड है ये लंबी टेल वाली है। ये हमारे घर आई हुई है। ये देखो कैसे घूम रही है। इधर भी है। उड़ गई। हाँ 2 बर्ड थी। गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू अनदर वीडियो। आज क्या है? आज है फ्राइडे एंड मम्मा की हमने ऐसी छुट्टी करवा दी। मम्मा की छुट्टी करा दी क्योंकि मम्मा की छुट्टी नहीं थी, आई और मेरी छुट्टी थी। 3 दिन का लॉन्ग वीकेंड हो गया ना, और फिर उसके बाद थैंक्सगिविंग वाला भी वीकेंड नेक्स्ट वीक। हाँ नेक्स्ट वीक फिर से लॉन्ग वीकेंड है। सो 2 लॉन्ग वीकेंड्स इन अ रो। आज की वीडियो में आप सिर्फ मेरी आवाज़ सुनेंगे। पहले मैंने आपको बर्ड्स दिखाई थी, अब मैं आपको एक बड़ी बर्ड दिखाता हूँ। ये देखो, ये पानी दे रही है अभी भी। इसको लग रहा है पानी देने से फॉल चला जाएगा वापस। ठंड है, फुल स्लीव्स के कपड़े भी डल गए हैं, लेकिन ये पानी दिए जा रही है। कितनी भोली है ये। इस भोली जनता को लगता है कि फॉल नहीं आएगा, ठंड नहीं पड़ेगी, लेकिन इनको क्या पता कि फॉल और ठंड तो आके रहेगा। लेकिन मैं इस भोली को कुछ कह के इसका दिल भी नहीं तोड़ना चाहता, इसीलिए मैं सिर्फ और सिर्फ दूर से देख रहा हूँ और आपको दिखा रहा हूँ। बड़ी ही लगन से ये काम करती है ये। मैं बड़े दिन से नहीं करा। ये बेचारी घर का सारा काम करने के बाद चिड़ियों को दाना भी डालती है। वो देखो डाल रही है। आज मैंने बोल दिया, आज मेरी आप सिर्फ आवाज़ सुनोगे, मैं नहीं हूँ वीडियो में। मेरी आवाज़ ही पहचान है। चलो आज छुट्टी थी आपकी। आज छुट्टी थी आपकी। गंदा आज आप छुट्टी। 2 गंदे बच्चे हैं मेरे घर में, ठीक है, जो बंक करा लेते हैं जब उनकी भी छुट्टी होती है। सामने वाले को भी बोलते हैं बंक कर ले, छुट्टी मार ले, झूठ बोल ले। अरे यार नेहा, इतना क्या करेंगे अब। कभी कभी तो छुट्टी मारनी चाहिए, सिक लीव वेस्ट हो जाती है सारी। इनकी दोनों की छुट्टी नहीं होनी चाहिए, मेरी छुट्टी आगे हो जाती है। नहीं, सिक लीव सारी वेस्ट हो जाती है, क्या करो। इतनी छुट्टियां मिलती है सिक लीव हमारे को। हाँ ये तो है, सिक लीव की नहीं होती। तो सिर दर्द था सर तो सवेरे, सच्ची में सिर दर्द था ना, मैंने कर दिया इसका। वेलकम टू अनदर वीडियो जी। आज एक्चुअली ना हम जहाँ काम करते हैं ना, हमारे को ना राज्य की छुट्टियां मिलती हैं। इतनी छुट्टियां मैं बता नहीं सकता। मतलब हर तीसरे हफ्ते तो आपको एक छुट्टी करनी है। वो तो मतलब ऐसा होता है कि मैनेजर पीछे पड़ जाता है कि थर्ड वीक में आते हैं ना, 2 हफ्ते लगातार काम करके थर्ड वीक यू हैव टू टेक अ डे ऑफ। सो आप चाहे फ्राइडे लो, बीच में लो, जब मर्जी लो, फ्लेक्सिबिलिटी है। दैट्स कॉल्ड EDO, अर्न डे ऑफ। वो मिल जाता है। फिर उसके बाद हमारे को वेकेशन मिलती है। वेकेशन हमारी 3 हफ्ते की है। फिर उसके बाद हमारे को सिक लीव है, वो भी 3 हफ्ते की सिक लीव है। मतलब मैंने देखा है लोग मोस्टली कंपनी में 4 या 5 छुट्टियां साल की मिलती हैं सिक लीव। यहाँ राज्य की छुट्टियां मिलती है हमारे को। तो अब क्या करें, हमारे को लगता है वेकेशन तो हम यूज कर। नहीं, मैंने कहा आपने देखा ही होगा कि हमें कितनी छुट्टियां मिलती हैं इन टर्म्स ऑफ। हम किलोना पहले गए 7 दिन, फिर हम बीच में BC का हमने जैस्पर का ट्रिप लगाया 10 दिन का। एलक्रिज गए थे। एलक्रिज भी गए हम 4-5 दिन। अभी तेरे को पता है मेरे मैनेजर ने कल क्या बोला मेरे को, मैसेज करके स्पेशली, कब छुट्टियां कब ले रहे हैं। तो मैंने कहा मैं ले लूंगा भाई छुट्टी, मेरे को पता है मैं छुट्टी लेनी है। मैं लगातार 2 हफ्ते की 3 हफ्ते की छुट्टी लूंगा। विंटर में लूंगा। मैंने उसको बोला तो वो कहता है कि all I want to know is you have a plan। मैं क्या I have a plan, don't worry। ये अर्न डेज ऑफ मिलते हैं यहाँ पे, जो कैन बी एनी इमरजेंसी अटेंडेड एट होम, इफ यू आर अ केयर गिवर फॉर समथिंग, एनी इमरजेंसी अपॉइंटमेंट्स, एनी अपॉइंटमेंट्स ऑफ योर्स, नो क्वेश्चंस आस्क्ड। कई गवर्नमेंट ऑफिसेज में ऐसे होता है कि एवरी 2nd वीक आप ही ले सकते हो, एवरी 3rd वीक आप फ्राइडे को ले सकते हो EDO। लेकिन हमारे यहाँ पे नो क्वेश्चंस आस्क्ड, जब मर्जी लो, चाहे इकट्ठी ले लो ऐसी छुट्टियां। इसको ये फ्लेक्सिबिलिटी है, मेरे से भी ज्यादा। हमारे को क्या होता है, वी हैव टू वर्क 2 straight weeks टू गेट अ 3rd अर्न डे ऑफ। इसको जरूरत ही नहीं है, इसको तो साल के पहले ही वो सारी छुट्टियां देते हैं। पर्सनल डे, EDOs विच इज अर्न डे ऑफ, वेकेशन, सिक लीव,
इसके अलावा अगर आपके घर में मतलब वो जो वन ऑफ्स होते हैं bereavement leaves कि somebody has passed away, वो अलग है कि अगर आपके घर में कोई आपका क्लोज रिलेटिव फैमिली मेंबर हैज पास्ड अवे, क्लोज रिलेटिव हैज पास्ड अवे, तो वो bereavement लीव होती है, वो ले सकते हो, वो ले सकते हो आप। मतलब मैटरनिटी वगैरह तो है ही, वो तो आउट ऑफ द, वो तो गवर्नमेंट का ही है, वो तो मतलब ब्लैंकेट उसका जो ऐसा है कि वो तो गवर्नमेंट की ही छुट्टियां सारी, बट ये वाली छुट्टियां एक्स्ट्रा हमारी। तो मेरे को लगता है यार अगर आप थोड़े से भी रात को अच्छा नहीं सोए और सुबह नींद नहीं मतलब आपको मन नहीं है जाने का, तो ठीक है ले लो सिक लीव, बहुत छुट्टियां हैं। या आई थिंक इट्स अ ग्रेट वर्क लाइफ बैलेंस। यू नो कितनी बार मैं सोचती हूँ कि आई विल प्रोबेबली यू नो मैं कोई और जॉब देखूं। मैं इसको बोलता हूँ नहीं, चुल मचती है, तेरे को पता है कुछ सालों में आपको लगता है कि आपको जॉब चेंज करनी है, बट आई बिकॉज ऑफ दीज बेनिफिट्स एंड माई एक्चुअल मेडिकल बेनिफिट जो आपसे पहले भी हमने शेयर करे हुए हैं, 100% पेड बाय द एम्प्लॉयर, ये सारी चीजों को पीछे इसको एक ऑफर आई थी, बहुत अच्छी नौकरी की ऑफर थी, लग गया था, ऑफर लेटर आ गया। मैंने कहा नेहा पैसे वो पैसे दे रहे थे ज्यादा इससे जितने हैं, लेकिन मैंने इसको बोला, मैंने कहा पैसे के पीछे नहीं जाना, बेनिफिट्स देख वे करो ना दोनों ऑफर्स। तो फिर मुझे लगा यार यही वाली ठीक है, बिकॉज यहाँ पे मुझे इतने सारे बेनिफिट्स हैं अपार्ट फ्रॉम द डॉलर वैल्यू, प्लस तुम सेटल हो गए हो, इतने टाइम से कर रहे हो, तो बनता लगता है क्यों चेंज करे। सो इसी नोट पे आज की शुरुआत हुई है। आज है वही ट्रुथ एंड रिकंसिलेशन डे वाला वीकेंड, एंड उसके बाद आज हमारा कोई खास एजेंडा आज का पता नहीं क्या बनेगा, ये लोग अभी बताएंगी। दोनों मेरी जो हैं दो बॉसेस, घर में मेरे 2 बॉसेस हैं, आपने पता ही है, तो ये डिसाइड करेंगी कि आज हम क्या करेंगे। आपको पिछले वीडियो में बताया था कि मम्मी की जो तबीयत है, पापा की तबीयत, अब वो दोनों बेटर है बहुत। कल आराम से सोए हैं रात को, पहले बार बार बुखार आ रहा था, अब बुखार नहीं आया, तो आराम से अच्छे से सो गए हैं। आज अच्छी बात यह है कि लॉन्ग वीकेंड है, दे हैव अ कंप्लीट रेस्ट एंड आराम से अपना वो फिट हो जाएंगे। अभी आज फ्राइडे है, सैटरडे संडे 2 दिन और पड़े हैं। कभी ऐसा होता है कि अगर आपको एकदम से बुखार चढ़ता है, सो इसके लिए ना ओवर द काउंटर ही दवाई मिल जाती है, घबराने वाली बात नहीं है। अपना ओवर द काउंटर जाओ तो बड़ी सारी कंपनीज की दवाइयाँ पड़ी होती हैं, एडविल है, टाइनलॉल है, और अपने लोकल ब्रांड्स होते हैं। जैसे अगर आप फार्मासेफ जाते हो तो फार्मासेफ का अपना लोकल ब्रांड होता है। सो कभी आपको अगर ऐसा लगे ना कि आपका बहुत ज्यादा कोल्ड एंड कफ बहुत ज्यादा हो गया है एंड यू आर ऑन द वर्ज ऑफ लाइक यू वांट टू गो टू इमरजेंसी, जाके फायदा नहीं है, इमरजेंसी में टाइम लग जाना है बहुत ज्यादा, जाके फायदा नहीं है। उससे अच्छा है कि फार्मासिस्ट होते हैं ना, पीपल आर नॉट अवेयर आई थिंक, बट देयर आर सम माइनर इमरजेंसीज एंड फार्मासिस्ट होते हैं जो हर जगह, हर फार्मासिस्ट से बात कर सकते हो आप जाके। जस्ट लाइक इंडिया में केमिस्ट की दुकान पे जाके बंदा दवाई नहीं पूछ के ले आता, वैसा भी हो सकता है। और नए अगर आ रहे हो आप ना, आते ही एक काम जरूर करना, स्टॉक अप कर लो अपनी दवाइयां अपने लिए, टाइनलॉल की, एडविल ब्रांड या टाइनलॉल कंप्लीट, कोल्ड एंड कफ एंड फ्लू की, एंड बच्चों की दवाई स्टॉक अप करके रख लो। और आजकल बच्चों की दवाई काउंटर पे नहीं मिल रही, आपको फार्मासिस्ट को पूछना पड़ेगा, बिहाइंड द काउंटर मिल जाएगी, वहां से ले लोगे तो, क्योंकि थोड़ी शॉर्टेज है। नहीं वो उस पर कल उसमें लिखा हुआ था उन्होंने, कल मैं गया था जब मम्मी पापा की दवाई लेने ना, उन्होंने कहा था कि उस बच्चों की दवाइयां बिहाइंड द काउंटर है। तो हो सकता है फार्मेसी का हो, स्पेसिफिक हो फार्मेसी वालों का, लेकिन तो आप स्टॉकअप करके रख लो। एंड घबराने की बात नहीं, अगर कोल्ड कफ होता है घर पे नुस्खे हमारे तो इतने हैं जी, अदरक वाली चाय वगैरह लो, स्टीम लो, ह्यूमिडिफायर चलाओ, विक्स वगैरह लगाओ, क्योंकि इसके लिए अगर आप इमरजेंसी जाओगे उन्होंने आपको 6 घंटे बिठाना है, करना कुछ भी नहीं है। नहीं, और दवाई नहीं देंगे वो कोल्ड कफ की, कभी भी आपको कहेंगे जाओ टाइलनॉल खा लेना, 4-4 घंटे की जगह 2-2 में खा लो, और बॉक्स के पीछे लिखा होता है कितनी आप डोज एक्सीड नहीं कर सकते दिन में, लेकिन अच्छी डाइट लो, रेस्ट लो, एंड टोटल यू नो ये सारी चीजें जब आप करोगे ना, दवाई, आराम, वेपोराइजर और यू नो देसी नुस्खे, और ये सारी चीजें जब आप करोगे, थिंग्स विल फॉल इन प्लेस। ठीक हो जाओगे। हमने वर्ष भी देखे हैं, हमारे साथ हुए हैं गोल्डन कफ, इतने वर्ष हो गए थे, खांसी इतनी वर्ष हो गई थी, अदरक शहद वगैरह आवाज नहीं निकल रही थी, बहुत बुरा हाल था, बलगम हो गई थी इतनी ज्यादा। तो अब इन चीजों के लिए डॉक्टर कुछ भी नहीं करेगा, और उनके पास टाइम भी नहीं है, दे हैव मोर सीरियस पेशेंट्स टू लुक आफ्टर। आज नेहा ने याद कराया, कहती है कि जो आपकी बॉडी को सूट करता है ना, इंडियन दवाई जो है कोल्ड कफ वगैरह की, वो साथ में ले आओ, बच्चे की तो जरूर ले आओ, कि हो सकता है आके राइट पे बच्चे की दवाई ना मिले, कुछ दिक्कत हो, तो यू विल बी फाइन। ऐसा नहीं है, ओवर द काउंटर पे फार्मासिस्ट से बात करके बड़ा अच्छा से वो गाइड कर देते हैं क्या करना चाहिए। काफी सारी इन्फॉर्मेशन आपको ऑलरेडी दे दी है। वीडियो मेरे को लग रहा है वीडियो खत्म कर देनी चाहिए, अब बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी दे दी है। जॉब की वेकेशन के बारे में बता दिया है, जॉब्स कैसी कैसी छुट्टियां होती हैं, प्लस आपको हमने छोटी मोटे जो कोल्ड कफ से कैसे निपटना है ये दिखा दिया है। अब चलें फिर मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर ही देना, ठीक है ना? नहीं बिल्कुल भी मत
मत जाना, अभी बहुत कुछ होना है दिन में, बहुत मजा आने वाला है। अच्छा मैं चाय बनाऊं पहले, तो चाय पीते हैं। आज चाय पीने लगे हैं थोड़ी ना, अदरक वाली चाय पियेंगे आज। थोड़ा ठंडा माहौल आता है तो चाय का थोड़ा मन कर जाता है पीने का। चाय हम पूरी तरह छोड़ थोड़ी सकते हैं, ऐसा कोई नहीं कह सकता कि मैंने पूरी तरह चाय छोड़ के कॉफी में चला गया। हम 10-15 दिन कॉफी लगातार पी के फिर वापस एक बार चाय पे आ ही जाते हैं। सारा दिन हो गया है, नाश्ता करके हम कब के वेले हो गए थे, लेकिन उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट काम आज करा है। अभी भी जस्ट इज ऑन द फोन। अब टाइम हो गया 4 बज गए हैं, तो हम सोच रहे हैं सफ़र करके ही जाएं जहाँ जाना है। तो थोड़ा बाहर जाएंगे, थोड़ा सा काम है, 2-3 छोटे वो करेंगे। ये देख लो, फ्रोज़न पिज़्ज़ा हमने ना लेके आए थे थोड़े दिन पहले, तो ये डाल देते हैं वेजिटेरियन पिज़्ज़ा अवन में। जैसे स्टिल ऑन द फोन देख लो। नेवर कैंसल अ क्रेडिट कार्ड जिस पे आपने बुकिंग कराई हो। क्रेडिट कार्ड कैंसिल, उधर से फ्लाइट कैंसिल, उन्होंने रिफंड बोलते हैं क्रेडिट कार्ड पे डालेंगे, क्रेडिट कार्ड कैंसिल है। नया क्रेडिट कार्ड दे रहा हूँ, नया क्रेडिट कार्ड ले नहीं रहे, कहते हैं हम तो जिस पे जो बुकिंग पे है उसी पे आएगा। कौन सी फ्लाइट, कौन सी बुकिंग, क्या पूरा माजरा है। इतना ज्यादा परेशानी हो गई है। ओह माय गॉड, आई डोंट नो व्हाई कांट लाइफ बी सिंपल। ये साइकिल का ले तो ये क्या है? ये देखो साइकिल चल रही है पिज्जा पे। क्रेज है ना जज जी का। Give me that. I want to eat it. ओ साइकिल वाला पिज्जा है Give me कट रहा है। that. ये देखो, ये कोई ना कोई ऐसी ऐसी चीजें लाती रहती है ये मैंने लिया था रिसेंटली, बहुत अच्छा चीज लगी मेरे को। ये देखो साइकिल पिज्जा, साथ टमाटर भी आई है, यमी। यम्मी है ना, खाओ बेटा खाओ। जज जी एक्चुअली साइकिल के दीवाने हैं ना, हाँ तो मैंने कहा साइकिल वाली पिज्जे की फील आएगी। अरे हम तो आप ही के दीवाने हैं नेहा जी। थैंक यू। Looks yummy. यम्मी। चलो जी बैठो, टिश्यू लाता हूँ मैं बेटा। टेबल पे बेटा रूल बदल गया ना, कुछ रखना नहीं टेबल पे। गवर्नमेंट का नया रूल आया हमारे, टैक्स लग जाएगा टेबल पे, कोई निकल गया तो कोई बड़ा मिलेगा तो क्या नहीं मिला तुम्हें आज तक? टेबल खाली रखनी है। इतनी आवाज आ रही है ना, हमारे घर में 6-7 बच्चे आ गए हैं। इन्हें पता क्या करा, मैं हाथ धो रहा था, इसने अपने हाथ पे सोप लगाया और मेरी शर्ट से साफ कर लिया। धोया नहीं, सोच तू है। अब मेरी शर्ट से देख मुंह साफ कर रही है। आर्या, ये कौन है? ये आपस में सिबलिंग्स हैं जो लड़ रहे हैं? ये हाल होता है हमारे यहाँ पे छुट्टी वाले दिन। बिहाइंड द सीन्स है गाइस। ये तैयार हो गए, सारा दिन निकल गया। शाम के 6 बजे हम घर से निकल रहे हैं, मॉल खुला हुआ है 8 बजे तक, मॉल जाना है। ओए अपने चिल्ड्रंस प्लेस के कपड़े लिए वापस करने के लिए? चलो चलो चलो, मेरे पास यार चिल्ड्रंस प्लेस के लेके आओ। मैं नहीं जाऊंगा, मेरे को यार ये कोई तरीका है यार, ये मेरे को क्या पता चलेगा यार, ये कोई बात है? मेनू की पता चलेगा जी। ये वापस करना है सामान ना, 2 चीजें गलत आ गई थी लास्ट टाइम। प्लेन जा रहा है, बाय बाय। प्लेन हमेशा उड़ते हुए कितना फैसिनेटिंग लगता है ना, इतना अच्छा लगता है। एयरपोर्ट्स, प्लेन्स, देयर इज समथिंग अबाउट ये इट। चाम होता है एक अलग एयरपोर्ट का ना। हाँ, चलो जाओगे तुम बड़ी जल्दी, अब कहाँ लेके जा रहे हो आप हमें? कहीं तो ले जाऊंगा नया, मेरे पे विश्वास रखो तुम। मेरे पे और रब पे ज्यादा रखो, मेरे पे कम रखो, लेकिन विश्वास रखो। अच्छा चलो। सेंटर मॉल, आपके बचपन के झूले हैं वो। हाँ झूले झूले बेटा वो। भी लगता है ना पहले। इधर सेंटर भी लगता है। Another picture. ओके, ये देख लो। सेंटर मॉल सैस्काटून खाली पड़ा। देखो यार, सैस्काटून इज दी ओनली सिटी जहाँ मॉल खाली होते हैं। एक्चुअली वो कैश इन कैश आउट कर रहे होंगे ना। इतनी जल्दी आज भी तो बंद है। कोई बात नहीं, ये यही चलती है बस, इसी की वजह से लोग आते हैं मेरे को लगता है इस मॉल में। मिडटाउन में भी है, ये देखो, भी है। बट मे भी नहीं है यार, दोपहर को रश होता होगा, हम लेट आए हैं यार। ऐसा तुम गलत कर देते हो पूरा। बस सिर्फ चलता है फूड कोर्ट, सिर्फ फूड कोर्ट में हमेशा तुम्हें रश नहीं दिखेगा। यहाँ पे पहले लोग आते थे समोसा के। हाँ ये देख लो, हमने बताया था ना विंटर का कलेक्शन चिल्ड्रंस प्लेस पे भी मिल जाती है। ये स्नो सूट पड़ा हुआ है पूरा, हर कलर का, कलर्स भी हैं, वैरायटी है काफ़ी। तो हम यहाँ आए हैं वो रिटर्न करने के लिए और कुछ नया लेने के लिए। आई है, ढूंढ रही है अपना। 40% ऑफ है सब कुछ। तो बहुत सुंदर है। आई नो, बहुत सुंदर है। तो देखो हम आए हैं शॉपर ड्रग मार्ट के कॉफ एंड कोल्ड सेक्शन में। देखो कितनी ओवर द काउंटर दवाइयाँ सारी हैं, तो यहाँ से कोई भी ले सकते हो, बड़ी इफेक्टिव है। और ना एक चीज़ ज़रूर ले लो, वो है ये वार्म मिस्ट एंड कूल मिस्ट 2 आते हैं। हम वार्म वाला लिया हुआ है। यहाँ विक्स डालो थोड़ी सी, ये वाली स्टीम, ये लिक्विड होता है, ये डलता है इसमें, पूरे कमरे में फर्स्ट क्लास स्मेल हो जाती है, बहुत अच्छे से बच्चा सोता है।
स्टफीनेस खत्म हो जाती है। वेरी नाइस, यू गॉट इट। ओके, ये देखो आइया की मिल गई। ये तो 2 to 5 है बेटा। तो यू नॉट 2 to 5। अरे ये 2 to 5 है। ये शी इज 8 year old नाउ। वहाँ पे नहीं है, ये जो कॉफ सिरप हम लेते हैं वो नहीं है। चल दूसरा ले लो कोई। ये पड़े हुए हैं सामने कॉफ के, कौन से हैं ये? ये देखो दोनों क्या कर रहे हैं, यहाँ पे भी लड़ रहे हैं। आई एम वाचिंग यू। कभी गाइस परफ्यूम लेने हो ना तो यहाँ से ये परफ्यूम बहुत अच्छे मिलते हैं और काफ़ी सारे ब्रांड्स के भी मिलते हैं। अब कहाँ हैं? हम आए डोलरमा एंड इफ यू कम टू डोलरमा यू कैंट गो खाली हाथ। अच्छा, ओ स्टोर बंद होने वाला है। हाँ, कोई घंटा 7:45 हो गया ना यहाँ। 10 मिनट यस। ओ 7:50। हमारे साथ धोखा, आज धोखा हुआ है। ये देख लो कितना अच्छे सारे फोटो फ्रेम्स मिलते हैं हर साइज के, ठीक है। और मतलब काफ़ी हद तक आपको सारे साइज की रिक्वायरमेंट्स पूरी हो जाएंगी। ये देखो कितनी क्यूट शेल्फ है। ये देखो कितनी अच्छी है। मतलब ये काफ़ी छोटी है लेकिन मतलब अगर आपको 2-3 लगानी है वॉल पे तो बहुत अच्छी है। छोटी छोटी क्यूट सी काफ़ी सारी हैं। ये देखो। एंड माय फेवरेट आइल, बास्केट्स ही बास्केट्स। ये ना मेरे को देख के और आगे भाग जाती है। देखो फटाफट मैं पहुंचता हूँ कि देख भाग जाती है। ये देखो, चलो जी बंद होने वाला है बेटा। उन्होंने अनाउंसमेंट कर दी है, उन्होंने बोला निकलो फटाफट। बिल्कुल, मेरे को तुमने सुना ही नहीं, तुम इतने शॉपिंग में बिजी हो। सो हम डोलरमा आए थे 8th स्ट्रीट पे एंड हमें मिले अंकित जी। अंकित जी कह रहे हैं कि इनकी घर पे मानेंगे नहीं कि ये हमें मिले हैं। तो ये देख लो जी, अंकित मेरे को मिला है। अंकित के घर वाले को शक ना करना आप, ये मेरे को नहीं मिले, तो हमें मिले हैं ये स्ट्रीट पे। ठीक है ना? अब तो मान लेंगे। तो मान लेंगे डेफिनेटली। थैंक यू सो मच वेरी। मॉल को बंद करा के निकल आए हैं, सारी दुकानें बंद। हम जा रहे हैं घर। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। और अच्छा लग रहा है सच में, सितंबर 30 को ठंडी हवा बड़ी प्यारी लग रही है। इतनी ठंडी हवा बट चिल्ड हवा नहीं है। अगले 4 दिन तक टेम्परेचर 20 से ऊपर है, ऐसी बात तो मैं आपको बता दूं। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय गाइस, बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। सब्सक्राइब वगैरह जरूर करते जाना, ऐसे ना जाना, सब्सक्राइब करके जाना।